कफ खांसी का आयुर्वेदिक इलाज। बहुत से भाई बहनों को सीने में कफ बना रहता है, बार बार खांसी जाती है, कफ सूख जाता है, बाहर नहीं निकल पाता। सीने से जमा सूखा कफ निकालने के लिए काली मिर्च अच्छा काम करती है। करना क्या है, थोड़ा बहुत काली मिर्च लेकर पीसकर सुरक्षित रख लीजिए। नित्य प्रतिदिन सुबह शाम 1-2 चुटकी चूर्ण ले लीजिए। 1-2 चम्मच शुद्ध शहद ले लीजिए। दोनों को अच्छी तरह से मिला लीजिए। सुबह खाली पेट सेवन कीजिए, 1 घंटे बाद कुछ खाए पिए। इसी तरह शाम को भी सेवन कीजिए, फिर 1 घंटे बाद कुछ खाए पिए। इसी तरह कुछ दिन प्रयोग कर लेने से सीने का सूखा कफ, चिपका कफ पतला होकर निकल जाता है। खांसी आसानी से बंद हो जाती है, दमा से भी बहुत आराम हो जाता है। मेरा लक्ष्य हर घर आयुर्वेद। राधे राधे।